आज बनेंगे 3 फ्लेवर वाले चिकन टिक्का। रेड है शेजवान टिक्का, व्हाइट मलाई चिकन टिक्का और ग्रीन पहाड़ी चिकन टिक्का। बनेंगे तंदूर रोटी। इसके लिए ये कप से लिया है 2 कप मैदा, 1 कप है गेहूं का आटा, 1 छोटा चम्मच नमक का, छोटी कटोरी है दही। ये सारी चीज़ों को हम मिला के टाइट डो बना लेंगे। ये आटा हमारा बन के तैयार है। अब इसको आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इसको लगाएंगे कलौंजी, थोड़ा कोथिंबीर, इसको बेलेंगे। कोई भी शेप में बना सकते, राउंड लंबा। अभी हो गया, इसको पलटी मारेंगे, थोड़ा बेलेंगे। अभी तंदूर रोटी को लगाएंगे हम पानी, इसको तवे पे डालेंगे। तवा हमारा गर्म है। अब इसकी एक साइड हो गई है। अब इसको हम इसी तरह पलटाएंगे, सेक लेंगे। ये हो गई है। अब इसको निकाल लेंगे। देखो दोनों साइड अच्छी पकड़ी है। इसको निकाल लेते हैं। इसको लगाएंगे बटर। अब घी या बटर कुछ भी लगा सकते। अब ये हमारी तंदूर रोटी तैयार है। अभी तवे में डालेंगे हम तेल। आप बटर या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी धीमी आंच पर इसको दोनों साइड सेक लेंगे। ये कबाब को पलटाएंगे। हमारे 3 फ्लेवर वाले चिकन के टिक्के तैयार हैं। इस पे डालेंगे प्याज के लच्छे, इस पर डालेंगे शेजवान चटनी और टोमेटो केचप, और थोड़ी सी प्याज। और ये हमारा रेड चिकन टिक्का रेडी है। अभी तंदूर रोटी पे डालेंगे प्याज के लच्छे, इस पर डालेंगे व्हाइट चिकन टिक्का, ये है फ्रेश क्रीम और मेयोनीज और प्याज थोड़े। और ये हमारा व्हाइट चिकन टिक्का रेडी है। बनेंगे ग्रीन वाला, इस पर डालेंगे प्याज के लच्छे, इस पर डालेंगे हरी चटनी। ये हमारा ग्रीन चिकन टिक्का रेडी है। ये हमारे 3 फ्लेवर वाले चिकन टिक्का रेडी है। आप ये खाने में भी स्वादिष्ट है और देखने में भी आप इसे जरूर ट्राई करें।